आज हम आपको विजिट द वीडियो स्टोर के बारे में बताएंगे। आज हम आपको इस कीबोर्ड के बारे में समझाएंगे। फ्यूडियो मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। मैकेनिकल गेमिंग के बारे में इसके आप गेमिंग के भी बहुत सारे इस पे हैं। और राइट RGB रिंगबो बैकलिट कीबोर्ड विथ ब्लू स्वेटेड्स एर्गोनॉमिक स्टैंडर्ड कीबोर्ड फॉर डेस्कटॉप कंप्यूटर PC। और इसके बाद इसकी प्राइस आप देख रहे हैं 4714। इसकी प्राइस 4714 है। और उसके बाद 60.11 शिपिंग ऑफ इम्पोर्ट फीस। इसकी फीस 11 शिपिंग ऑफ इम्पोर्ट फीस डिपोजिट टू पाकिस्तान डिलीवर टू पाकिस्तान इन स्टॉक। उसके बाद आप यहाँ पर आएंगे। उसके बाद आप इसकी पिक्चर्स भी देख लेंगे। यहाँ से आप इस तरह से करेंगे, इस तरह से भी आपको पिक्चर दिख रही हैं। और उसके बाद इस तरह से आपको इसकी सारी पिक्चर्स दिख लेंगी। उसके बाद आप नीचे आएंगे। इसकी बड़ी वाली पिक्चर्स हैं जिसमें से आप सही से समझ पाएंगे। और इसका कलर्स भी आप ओरिजिनल देख लें, इसका कलर। और यहाँ पर बड़ी बड़ी पिक्चर्स दिख रही हैं। और यहाँ नीचे करें, आप इसको करीब से देख लें। ब्लू की स्विचेस। उसके बाद यहाँ नीचे आना है, कंपेयर विथ सिमिलर एटम्स। उसके बाद ये बता रहे हैं कि इसकी सिमिलर विथ सिंपल एटम्स हैं। यहाँ पर इस तरह से आप करें और यहाँ से आपको दिख लेंगी। ये आप बहुत ही कम रेट पे आप ख़रीद सकते हैं। यहाँ नीचे भी इसकी सारी फ़ोटोज़ दी गई हैं, ये आपको दिख रही हैं। और यहाँ से आकर आप सारा इसके पढ़ सकते हैं। मैं आपको प्राइस मोर डिटेल्स